Hello everyone. So in our last class we have discussed about the Ampere's circuital law and its application, if you remember right. Today we are going to start with a new topic, that is solenoid. Fine, we will start with solenoid. See, this is the name that you have already heard and know what is solenoid, right? What is a solenoid? You have already done in class 10 itself, right? In a class 10 itself only, right? So basically, see, it is just an arrangement, right? It is just an arrangement of what? Of a wire in a helical way. Like helical, do you remember or not? I have shown you like this way. If I just show like this, this is called helical path. Fine, round shape, right? So mean there, if you make a wire in a number of turns, right? If I just say, if you just make it in number of turns, fine, that turns will be considered the 4 or 5 turns, or you can consider 10 turns also, 20 turn also. So the more the number of turns, right, the more stronger will the solenoid, right? So solenoid, if I just draw nicely, so see, solenoid is a thing, just a helical way of arrangement, right? A helical way of arrangement of an electrical wire. Fine. Now see, if I consider from this side the current will enter, and from this side the current will exit, right? Now can you tell me which side, right, will be the north side and which will be the south? Because whenever the magnetic field is formed, right, it is always considered as a north and south as well. Do you remember or not? North and south. And you already know that north south, right, depends on the direction of current, right? So I just say this side will be south and this side will be north. Now how I have got this south and north, that I'll discuss now. Now see, this is this, right? This is the way aapko kya hai, ye ek round shape hai na, maan lo yahan se leke main is point se leke ye pura consider karu, to yahan pe dhyan se rakhna, ha, please watch very carefully. If I just consider this part, right, if I consider this part, so this will look like something like this, है ना? कुछ ये इस तरह से दिखेगा, राउंड शेप, गोल टाइप में, है ना? अब देखो हमारा करंट का डायरेक्शन किधर है. अगर करंट ऐसे जा रहा है, सो दिस विल बी लाइक दिस. ये देखो ऐसे आके ये ऐसे गया, इधर जाएगा, और ये क्या होगा, हो रहा मैं इसको थिन करता था, पतला करता ना, ज़्यादा सही रहेगा. एंड दिस विल बी इन द अपर डायरेक्शन. ये कुछ ऐसे होगा, देखो ये वायर से करंट ऐसे आएगा, फिर ऐसे निकल जाएगा, फिर ये ऐसे अंदर एंटर करेगा, फिर ऐसे ये बाहर जाएगा, एंटर एग्जिट, एंटर एग्जिट, एंटर एंड एग्जिट, है ना? सो इस वे में करंट का डायरेक्शन माउंट चलेगा मुझे, है कि नहीं है? अब देखो यहाँ पे, अगर यहाँ से अगर एक गोल राउंड लूँ तो करंट का फ्लो किधर है? ऐसे है कुछ, है ना? करंट का फ्लो ऐसे है. अगर मैं मान लूँ मैं ऐसे लिखता हूँ, ठीक है, और ये ऐसे मान लो कुछ इस तरह से, है ना, कुछ इस तरह से. और देखो इसका जो अपोजिट एंड है, अगर ये आप ज्वाइन कर दोगे ऐसे, है ना, सो क्या दिख रहा है? एक दिस इज, दिस सीम्स टू बी व्हाट, एस, है ना? सी केयरफुली, ये आपको कुछ एस का तरह दिखेगा. आपको और भी क्लियर नहीं हुआ, आपको उल्टा दिख रहा होगा, है ना? ये एस थोड़ा उल्टा बन गया. अब मैं दिखाता हूँ क्लियरली, देखो ठीक से. मान लो कि ये है ऐसे, ठीक है, और ये होगा कुछ ऐसे, है, देखो ये डायरेक्शन एंड ये डायरेक्शन, ध्यान से देखना, हाँ, है ना? देखो ये ऐसे सारा करंट, यहाँ से ना करंट ऐसे फ्लो हो रहा है और यहाँ से ऐसे निकल रहा है, करेक्ट? अब इसका देखो, ये इसका और ये देखो, ये दोनों में एरो नहीं है ना, इन दोनों एरो को अगर ज्वाइन करोगे, देखो क्या दिख रहा है अभी, एक ब्यूटीफुल सा एस दिखा रहा है ना? तो मतलब ये जो पाथ है ये इस डायरेक्शन में ना, जब ये क्लॉकवाइज जब टर्न जब करंट जाएगा ना, जब ये क्लॉकवाइज होगा तो क्या होगा, ये साउथ डायरेक्शन, इसे कहेंगे हम साउथ पोल, है ना? जो मैग्नेट होता है इसके ना, उसका दो पोल होता है, डेट इज़ वन साउथ एंड नॉर्थ. तो मैं बस बता रहा हूँ कि पोल्स में बाद में काम करेगा, मैं थोड़ा सा आपको आइडिया इसी दे देना चाहता, बिकॉज आपने ये क्लास में किया है ना, सो डेट्स वाई आई एम जस्ट ट्राइंग टू
मेक गिव अ रिविजन टू यू राइट. सो देखो ये क्या होगा साउथ दिस विल बी व्हाट ऑब्वियसली इफ दिस साइड इज साउथ दिस मस्ट बी नॉर्थ. नाउ यू मस्ट बी थिंकिंग सर अगेन रूल कैन वी यूज राइट एंड दिस रूल वॉज नोन एज व्हाट क्लॉक रूल. क्लॉक रूल इफ यू रिमेंबर हाउ टू फाइंड द डायरेक्शन राइट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड isn't it means which pole south pole or north pole right. So for that we use this clock rule fine. Now see for north if you see carefully if I again take this whole wire ab dekho fir se agar loge isko wire ko hai ki nahi hai to dekho yahan pe iske liye agar main dekhu yahan pe ye aur ye agar main draw karu yahan pe dhyan se dekho hai na to ye jo current hai ye aise aa raha hai aur ye aise ja raha hai. कुछ ऐसा जा रहा है कि नहीं देखो ये ऊपर जा रहा है और ये नीचे आ रहा है. देखो करंट डायरेक्शन इधर इधर है और ये इधर है. सी ये नीचे आ रहा है तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ और इसको ऐसे लिख सकता हूँ. तो ये क्या होगा इसके लिए है ना. सो ये कुछ आपका नॉर्थ टाइप में आपको दिखाई देगा ये ठीक है. सो बेसिकली हमारा क्या है ये क्लॉक रूल है बेसिकली ठीक है ना. सो अगर ये मेन शॉर्ट बोलूँ अगर मुझे मालूम चल गया साउथ है ना सो अपोजिट साइड मस्ट यू वट नॉर्थ. कॉमन सेंस हमें नॉर्थ निकालने की कोई ज़रूरत पड़ेगा ही नहीं फिर ठीक है. आई बात सुना क्यों पर दिया. लेकिन अब यहाँ जब मैं अगर इधर देखता हूँ कि नहीं है अगर मैं इफ आई सी फ्रॉम दिस साइड राइट सो मेरे क्या होगा ये एंटी क्लॉक वाइज डायरेक्शन होगा. देखो ये ऐसे आ रहा है इसके लिए है ना उल्टा जा रहा है इसके लिए ऐसे आ रहा है. आई बात सुना देखो यहाँ पे अगर मैं देखूँगा यहाँ पे अगर मैं इधर से इधर नॉर्थ इस साइड से मैं देखता हूँ है ना तो इस साइड से देखिएगा कि जो क्लॉक है ना ये क्या हो रहा है उल्टा घूम रहा है ना. इट इज़ मूविंग इन अ एंटी क्लॉक डायरेक्शन लाइक ये कुछ इस तरह से जा रहा है. इट विल सीम लाइक इट राइट. सो इन एंटी क्लॉक वाइज डायरेक्शन क्या होगा नॉर्थ होगा एंड क्लॉक वाइज डायरेक्शन क्या होगा बेसिकली होगा साउथ होगा ठीक है फाइन. सो ये हमारा डायरेक्शन बात हो गया. नाउ अब देखो यहाँ पे ऑब्वियसली अगर ये एक सोलेनोइड है तो इसका इस पूरा वायर का कुछ लेंथ होगा. लेट्स से लेंथ एल ठीक है. ऑब्वियसली इट विल हैव सम लेंथ इज़न्ट इट. देखो इसका कुछ ना कुछ तो लेंथ होगा ना. तो जस्ट लेट्स कंसिडर कि इसका लेंथ कितना है एल है. एंड एज आई टोल्ड यू कि ये क्या आपको बेसिकली एक सर्कुलर वायर लूप बनेगा ना एक हेलिकल शेप. सो इन हेलिकल शेप देयर मस्ट बी व्हाट अ रेडियस. तो इसका रेडियस भी ज़रूर होगा. यहाँ तक आ रहा है बात समझ में न सब जा रहा आपका ठीक है ना. आया बात समझ में ना आप लोगों को क्यों पर से गया. सो देखो इसीलिए हम इसे कहते हैं बिस्किन हमारा क्या ये इसके में देखो इस सॉलिड में क्या क्या हो सकता है हमें ये बस निकालना है ठीक है. अब देखो अगर मैं बात करूँ मैग्नेटिक फील्ड का ठीक है तो आपने इस में फिर बोला इट इज़ ऑल यू हैव लर्न इन क्लास 10. सो मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है इन ए सॉलिड. सॉलिड एक मान लो यहाँ पे देखो एक गोल है ना एक राउंड शेप में मैंने एक राउंड एक सर्कुलर शेप में है ना आपका जो मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है इन द है ना लीनियरली होता है ना आपका एक गोल में है ना एक राउंड शेप आपका ये एक राउंड शेप देखो आपका एक राउंड शेप ये इलेक्ट्रिकल वायर में है ना. क्योंकि आप याद है कि अगर मैं स्ट्रेट करंट कनेक्टर लूँगा तो मैग्नेटिक फील्ड कैसा होगा कुछ इस तरह से आता है आपका बेसिकली कोसेंट्रिक सर्कल राइट. लेकिन अगर वही एक क्लोज लूप लोगे है ना अगर एक क्लोज लूप लोगे मान लो ये आपका एक वायर है ठीक है ना क्लोज लूप है तो जब इसका मैग्नेटिक फील्ड किधर होता है वायर विल द मैग्नेटिक फील्ड इन दिस डायरेक्शन. हमने ये भी सॉल्व किया था याद होगा तो एट इक्विटोरियल पोजिशन है ना. देखो आपको बेसिकली ऑन द एक्सिस किया था हमने है ना ऑन द एक्सिस किया था. तो देखो आपका इधर क्या होगा ये देखो यहाँ पे बहुत सारा राउंड बना है ना तो इसका अगर मैं बात करूँ इसका कि ये जो है इसका मैग्नेटिक फील्ड किधर होगा तो मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा इन साइड द ये इसमें क्या होगा मैग्नेटिक फील्ड होगा है ना इनसाइड द सॉलोनॉइड है कि नहीं है. ये जो क्या होगा आपका मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा स्ट्रेट लाइंस होगा ठीक है ना. एंड आउटसाइड क्या बाहर में इसका मैग्नेटिक फील्ड होगा सोचिए तो बाहर में इसका मैग्नेटिक फील्ड बेसिकली ना बराबर होता है ना ऑलमोस्ट नहीं होता है नील ऑलमोस्ट हाँ ऑलमोस्ट नील. द मैग्नेटिक फील्ड आउटसाइड द सॉलोनॉइड इज ऑलमोस्ट नील बहुत कम होता है वहाँ पर कि नहीं बाहर में बहुत कम बिकॉज ऑलरेडी ये क्या है एक सर्कुलर लूप है तो जितना मैग्नेटिक फील्ड बनेगा है ना वो कहाँ बनेगा सिर्फ और सिर्फ एक सॉलिड के अंदर ही फॉर्म होता है ठीक है. इज इट क्लियर और नॉट दिस पार्ट. सो दिस विल बी योर बी मैग्नेटिक फील्ड इन टू दिस डायरेक्शन. सो कीप दिस इन टू योर माइंड. नाउ द फैक्ट इज दैट व्हाट विल बी द वैल्यू बिकॉज मैंने कहा बी एक मैग्नेटिक फील्ड होगा लेकिन अब सवाल क्या आएगा कि सर
आपने कह दिया कि मैग्नीट्यूड होगा, है ना, चलो हमने मान भी लिया आपका बात, लेकिन बताइए कि इसका वैल्यू कितना होगा। बस होने से तो काम नहीं चलेगा ना, कि आपने बोल दिया और हमने मान लिया, अगर है तो कितना है, डेट इज अ बिग क्वेश्चन, राइट। इफ देयर इज अ मैग्नेटिक फील्ड, राइट, सो व्हाट विल बी दैट वैल्यू ऑफ दैट मैग्नेटिक फील्ड, है ना, आपका उस मैग्नेटिक फील्ड का वैल्यू कितना होगा हमें ये निकालना पड़ेगा, है कि नहीं, राइट। सो नाउ वी विल डिस्कस अबाउट दैट, ठीक है। सो क्या लिखेंगे हम लोग, मैग्नेटिक फील्ड इनसाइड द सॉलिनॉइड, मैग्नेटिक फील्ड इनसाइड द सॉलिनॉइड, वी जस्ट वांट टू नो कि मैग्नेटिक इनसाइड द सॉलिनॉइड के अंदर है कि नहीं है, कितना मैग्नेटिक फील्ड होता है, मीन्स द वैल्यू, मीन्स द इक्वेशन, है ना, व्हाट विल द वैल्यू ऑफ बी इन दिस, फॉर दिस इक्वेशन, फाइन, इज इट क्लियर नॉट, आया पास में ना। तो देखो अगर मान लो, ठीक है, अगर मान लो तुम यहाँ पे, जैसे मान लो कि यहाँ पे सपोज लेट से कि यहाँ पे जो नंबर ऑफ टर्न्स है ना, ठीक है, सो लेट द नंबर ऑफ टर्न्स TURNS टर्न्स बी कैपिटल N, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे जो टोटल नंबर ऑफ टर्न्स है, मान लो ये टर्न, देखो मैं टर्न दे रहा हूँ ना, मान लो ये टोटल नंबर ऑफ टर्न्स मान लो आपका है n, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ टर्न्स आपका है n, है ना। सो टर्न डेंसिटी कितना हो, मतलब एक एक टर्न पे, है ना, कितना डेंसिटी होगा मुझे ये निकालना है ना। देयरफॉर टर्न डेंसिटी, लेट्स से इसे बोलते हैं n, इक्वल टू कितना होगा, टर्न डेंसिटी कितना होगा, सो दैट विल डिपेंड ऑन व्हाट, नंबर ऑफ टर्न्स टू द टोटल लेंथ, कि आपका कितना टर्न्स है और कितना लेंथ है, लेंथ और एंड नंबर ऑफ टर्न्स पे ही तो डिपेंड करेगा अपन टर्न डेंसिटी, है ना, कितना ज़्यादा डेंसिटी होगा टर्न्स, मतलब अपन टर्न पे, है ना, मतलब इस हर एक टर्न पे, है ना, कितना डेंसिटी होगा वो पता कैसे चलेगा आपका, कंपेयर करेंगे हम नंबर ऑफ टर्न्स बाय टोटल लेंथ, ठीक है, जितना ज़्यादा टर्न होगा, है ना, उतना आपका टर्न डेंसिटी क्या होगा, बढ़ेगा, जितना कम आपका टर्न होगा उतना ही क्या होगा, सिर्फ टर्न डेंसिटी क्या होगा उसका, कम होगा, ठीक है। दैट्स बिकॉज सी टर्न डेंसिटी n, दैट इज स्मॉल n, हाँ, इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू व्हाट, इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द टोटल लेंथ ऑफ द व्हाट, सॉलेनॉइड, ठीक है। n फिर से बोल रहा हूँ, n फॉर नॉर्थ पोल नहीं है, हाँ, देखो ये n और ये n मत सोचना अलग है, हाँ, n फॉर ये नंबर ऑफ टर्न्स है, आई रिपीट अगेन, n फॉर नंबर ऑफ टर्न्स वी आर कंसिडरिंग हियर, ठीक है, आया पास में, क्यूपर्स गया, ठीक है, क्लियर ऑन ऑन। अब मान लीजिए यहाँ पे मैं देता हूँ करंट I, ठीक है, इस सॉलोनॉइड में सपोज मैंने दिया करंट I, ठीक है, फाइन, तो हमें निकालना है कि इसका अंदर का मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा इस सॉलोनॉइड में, है कि नहीं है। अब मान लो कि जस्ट फॉर एग्जाम्पल मैं दिखाता हूँ, हाँ, मान लो इतना कॉम्प्लेक्स डायग्राम नहीं लिखे, सिंपल एक डायग्राम देते हैं, कि अगर मैं एक डायग्राम ले लूँ, मान लो ये आपका नंबर ऑफ टर्न्स है, ठीक है, मैं ऐसे लेके नहीं गया, ऐसे बहुत कम्प्लीट करना, मान लो ऐसे ऐसे मैं नंबर ऑफ टर्न्स ले रहा हूँ, है ना, इजी होता है ना, ऐसे कर दो, ये मान लो मैंने आपका थ्री डायमेंशन फिगर नहीं होगा ऐसा ना, आपका थ्री डायमेंशन फिगर कैसा, कुछ ऐसा होगा, मतलब बाहर टाइप में आपको कुछ इस तरह दिखाई दे रहा होगा, है ना, बाहर से आपको कुछ इस तरह दिखाई देगा। तो लेट्स से कि ये हमारा क्या है, बेसिकली ये एक सॉलिनॉइड है, ठीक है, लेट्स से ये हमारा क्या एक सॉलिनॉइड है, ठीक है, अगर ये सॉलिनॉइड मान लो आपका, सो बेसिकली मान लो यहाँ पे दो एक एंड होगा ना, एक इधर होगा और एक इधर होगा, अब देखो यहाँ जो डायरेक्शन है, यहाँ जो डायरेक्शन है इधर क्या होगा, देखो इधर में क्या हो रहा है, देखो ये जो फेस है अंदर है ना, ये जो है डायरेक्शन, तो ये सी दिस डायरेक्शन, ये डायरेक्शन देखो क्या हो रहा है, ये डायरेक्शन आपका नीचे तरफ आ रहा है, कमिंग डाउन, है ना, करंट ये करंट कहाँ आ रहा है, नीचे आ रहा है, तो क्या होगा, ये कैसा होगा, देखो अगर राइट हैंड में यूज करो राइट हैंड थंब रूल अगर यूज करो, है ना, तो कैसा डायरेक्शन, अगर करंट ऐसे आ रहा है ना, मतलब ये ऐसे आएगा, मतलब इनवर्ड, देखो ये अंदर तरफ जा रहा है ना, जस्ट चेक वंस, ये देखो जो आपका जो मैग्नेटिक फील्ड है कहाँ जा रहा है, ये इनवर्ड जा रहा है, अंदर तरफ जा रहा है, सो दिस विल बी व्हाट, योर इनवर्ड मीन्स क्रॉस, अब याद है ना, हमने सिंबल यूज किया इनवर्ड, क्या था, क्रॉस सिंबल था, एंड आउटवर्ड क्या था, डॉट,
तो मैंने यहाँ पे कुछ डॉट्स दे दिए और क्रॉस दे दिए, मतलब ये बता रहा आपको, ये डॉट एंड क्रॉस हमें बता रहा है कि क्या है ये जो डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड है, अंदर की तरफ है ना बाहर की तरफ है। आया यहाँ तो बात समझ में, न गया ऊपर से, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ पर मैं एक स्मॉल लेता हूँ, मान लीजिए यहाँ पर मैं एक एम्पिरियल लूप बनाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं एक एम्पिरियल लूप बनाता हूँ, मतलब एक लूप कंसिडर करता हूँ, ठीक है ना। लेट्स से पी क्यू आर एस, फाइन। मैंने एक एम्पिरियल लूप कंसिडर किया पी क्यू आर एस, ध्यान देखना। हाँ देखो, जब आपने ये एम्पिरियल लूप, याद है ना एम्पिरियल लूप क्या था आपके पास के लिए, एम्पियर सर्किटल लॉ, प्लीज़ याद करो एम्पियर सर्किटल लॉ, है ना। मैंने यहाँ पे एक क्लोज लूप यहाँ पकड़ा, ठीक है, मतलब इस मैग्नेटिक फील्ड एक सॉलिड के अंदर। देखो ये पार्ट जो है, ये जो पार्ट है मान लो यहाँ से यहाँ तक है ना, ये पार्ट देखो ठीक से, ये पार्ट हमारे क्या इसके लिए इनसाइड द सॉलिड है, और ये जो एस आर है ना, यू विल सी पी एन क्यू, पी एन क्यू इज इनसाइड द व्हाट, सॉलिड। देखो ये दो पॉइंट क्या आपका इनसाइड द सॉलिड है, राइट, एंड आर एंड एस, आर एंड एस इज आउटसाइड द सॉलिड, है ना, आर एंड एस इज आउटसाइड द सॉलिड, फाइन। अब हमने एम्पिरियल लूप क्यों किया, क्योंकि हम इसे क्या होगा हमारा आसान होगा सॉल्व करना इसको, ठीक है ना। सो आप लोग चाहो तो लिख सकते हो, है ना, कि हमें बेसिकली इसी में निकालना है ना। अगर मैं निकाला यहाँ, मान लो यहाँ पर चाहो तो लिख सकते हो, है ना, कि पी क्यू आर एस, है ना, पी क्यू आर एस इज एन, लेट अस कंसीडर पी क्यू आर एस ए एम्पिरियल लूप, ठीक है, ए एम्पिरियल लूप, फाइन, इन ए सॉलिनॉइड, ठीक है ना। मैंने यहाँ मान लो समवेयर यहाँ पे, अब यहाँ अगर सॉलिनॉइड दिखाओ ना, तो मैंने मान लो ऐसा कुछ एक एम्पिरियल लूप बनाया यहाँ पे एक वायर से, ठीक है, एक दो यहाँ पे बहुत जबरा हो गया ना, इसमें यहाँ पे शो नहीं करा था, चेक करो, मैं दिखाऊंगा तो मैं यहाँ पे एक और शो करता हूँ, ट्राई करता हूँ दिखाने का आपको, लेट मी ट्राई वंस टू शो यू। मान लो मैंने यहाँ पे एक एम्पिरियल लूप बनाया ऐसे करके, ठीक है, ये हमारा क्या दिखा हुआ है, पी है, ये क्यू है, ये आर है और ये एस है, ठीक है। मैंने यहाँ पे क्या बनाया, एक एम्पिरियल लूप बनाया जिसमें पी एंड क्यू क्या है इनसाइड द सॉलिड पॉइंट है, आर एस क्या है आउटसाइड है। हमें निकालना है कि पी क्यू में ना, ये जो पी क्यू में कितना मैग्नेटिक फील्ड है, हमें ये निकालना है, ठीक है, बात समझ में आना। सो हम क्या लिखेंगे, नेट मैग्नेटिक फील्ड, नेट मैग्नेटिक फील्ड इन पी क्यू आर एस, ठीक है, इन पी क्यू आर एस, नेट मैग्नेटिक फील्ड इन पी क्यू आर एस कितना होगा, हमें ये निकालना है, ओके। तो देखो नेट मैग्नेटिक फील्ड कैसे निकलेगा, अब ध्यान देखो ये चीज़ हमारा क्या है, ये क्लोज लूप है ना, सो वी कैन इजीली अप्लाई व्हाट दिस, आई कैन राइट दिस एज दिस नॉट बी डॉट डी एल, बिकॉज हमारा लेंथ, टोटल लेंथ कितना होगा, एल ई होगा बेसिकली हमारा, है ना, व्हाट विल बी आवर लेंथ, हमारा एल होगा बेसिकली, लेट्स से किसका लेंथ जो बेसिकली आपका ना क्या है, एल है, लेंथ ऑफ द वायर कितना होगा इस लूप का, लेंथ हमने क्या ले लिया, एल ले लिया। सो दिस विल बी गिवन बाय व्हाट, बताओ क्या होगा। अब देखो जब मैं इसका बी डॉट डी एल निकालूंगा ना, तो हर एक पहले इसका निकालना पड़ेगा, प्लस इसका, प्लस इसका, प्लस इसका, है ना, मतलब पी क्यू प्लस क्यू आर प्लस आर एस प्लस पी एस, है ना। तो देखो मैं लगाता हूँ, सपोज यहाँ पे लिमिट देता हूँ बी डॉट डी एल, ये देखो दिस विल बी फॉर व्हाट, दिस बी डॉट डी एल विल बी फॉर पी क्यू। सिमिलरली हमें एक और निकालना पड़ेगा, किसका, क्यू आर अगेन बी डॉट डी एल, हम लोग एक ही करके सपा निकालेंगे, देन वी विल एड इट अप, पी क्यू क्यू आर आर एस एंड एस पी, राइट, आया बात समझ आपको, यहाँ तक नहीं आया ना। हमने क्या किया, इन चारों को ऐड कर लिया। अब देखो ये जो पूरा है टोटल जो है, इन चारों को ऐड करके मिल जाएगा हमें ना, हमें इन चारों को ऐड करने से मिल जाएगा, राइट। नाउ सी इंटरेस्टिंग फैक्ट, अब यहाँ देखो फोर पी क्यू है ना, फोर ध्यान देखो पी क्यू, जब ये पी क्यू यहाँ से गया है ना, तो ये पी क्यू, ये पी क्यू है ना, ये जो आपका एल था इसके ना, इस एल के साथ में है ना, ये देखो ये हमारा क्या है, इधर आपका क्या होगा, डायरेक्शन ऑफ बी होगा, है ना। हमने कहा था ना एक सॉलिनॉइड में डायरेक्शन ऑफ बी क्या होता है, स्ट्रेट होता है ना। देखो यहाँ पे अब क्या होगा, ये स्ट्रेट है,
ठीक है, डायरेक्शन ऑफ बी आपका जो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन किधर होगा, इन स्ट्रेट लाइन लीनियर होगा, करेक्ट। एंड देखो ये पी क्यू, देखो पी क्यू चेक दिस, ये लाइन और ये लाइन में है ना कितना एंगल है बता मुझे, इन दो लाइन में व्हाट इज एंगल बिटवीन दिस टू लाइंस। सो दिस इज योर एल मीन्स पी क्यू मीन्स व्हाट, सी पी क्यू मीन्स व्हाट एल, एंड दिस इज योर बी, है ना। देखो पे पी क्यू मीन्स एल और बी में व्हाट इज एंगल, एंगल कितना है बताओ मुझे, कोई एंगल दिखे ना कहीं भी इंटरसेक्ट किया लोगों ने, नहीं इंटरसेक्ट किया है ना, सो एंगल मस्ट बी हाउ मच, जीरो डिग्री, वेरी गुड, बहुत लोगों ने सही सोचा। अब ध्यान से देखो यहाँ पे इंटीग्रेशन ऑफ बी डॉट डी एल इज इक्वल टू क्या होगा, ये हमारा क्या हो जाएगा पी क्यू बी डी एल कॉस ऑफ जीरो डिग्री, आया पास में ना, अगर इसको ब्रेक करेंगे है ना तो क्या आएगा बी डी एल कॉस ऑफ जीरो डिग्री प्लस अगेन क्या होगा क्यू आर। अब देखो यहाँ ध्यान से देखो क्यू आर, क्यू और ये आर, देखो ये आपका एल है, अगर मान लो कि ये तो ध्यान दिया यहाँ ध्यान दिया, अब ये मान लो कि यहाँ पर क्या था बी था, और इसी पे देखो आपका क्या खड़ा है क्यू आर खड़ा है ना, व्हाट इज एंगल बिटवीन दिस टू, एंगल कितना दिख रहा है मैं, देखो यहाँ पे एंगल हाउ मच एंगल कैन यू सी हियर 90 डिग्री राइट, सो व्हाट आई राइट हियर बी डी एल कॉस ऑफ 90, फाइन बी डी एल कॉस ऑफ 90 आ रहा है, असल में ना सब जा रहा है ऊपर से आप लोगों का, तो देखो थोड़ा सा ध्यान से ध्यान देखना ठीक है, प्लीज सी दिस वेरी वेरी केयरफुली, आया पास आप नहीं आया ठीक है ना। अब यहाँ देखो ठीक से दिस आर एस, ये देखो आर एस आपका जो है ना, ये आर एस में क्या मैग्नेटिक फील्ड है, विल दिस आर एस दिस पॉइंट आर एस विल सफर थ्रू एनी मैग्नेटिक फील्ड, देखो तो बाहर है ना, मैंने क्या कहा था आपको कि इन ए सॉलिनॉइड है कि नहीं है, द मैग्नेटिक फील्ड आउटसाइड द क्या होता है, द मैग्नेटिक फील्ड आउटसाइड कितना होता है, आउटसाइड द सॉलिनॉइड मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, जीरो होगा है कि नहीं है। देखो यहाँ थोड़ा डिस्टर्बेंस हो रहा है, प्लीज इग्नोर दैट साउंड, फाइन। सो सी इफ आई गो फॉर आर एस, फाइन आर एस, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे बी ही जीरो होगा ना, इन प्लेस ऑफ बी व्हाट आई राइट जीरो डॉट डी एल है ना, या जीरो डी एल कॉस ऑफ थीटा, ठीक है। एंड वी नो डैट जीरो से किसी को मल्टीप्लाई करो ना, इवन ऊपर वाला भगवान आएगा ना, भगवान बोलेगा मुझे जीरो से मल्टीप्लाई करो, मैं क्या लूँगा भगवान आप तो बन गए जीरो, ठीक है। हुएवर विल कम है राइट, हुएवर विल बी मल्टीप्लाइड बाई जीरो डैट विल कम वॉट अल्टीमेटली जीरो, ठीक है ना। कोई भी आएगा, इवन मैं आप कोई भी क्यों ना, अगर हम जीरो से मल्टीप्लाई होंगे तो हम खुद भी क्या हो जाएंगे जीरो बन के रह जाएंगे, ठीक है। नाउ सी अगेन सॉरी फोर एस पी, सी दिस एस पी अगेन, देखो यहाँ से यहाँ तक आ रहा है, व्हाट इज एंगल फॉर्म हियर, सी एंगल हाउ मच 90 डिग्री है ना, एंगल कितना, एंगल कितना हो रहा है 90 डिग्री हो रहा है ना, बस में आया ना। चलो मैं डायग्राम रफ करता, अभी हमें ये डायग्राम जरूरत नहीं पड़ेगा है ना, सो इट विल बी व्हाट एस पी बी डी एल कॉस ऑफ 90 डिग्री, ठीक है। नाउ सी बी डी एल, देखो ये कॉस जीरो, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ कॉस जीरो, वन, डोंट से जीरो, हाँ वो कुछ लोगों ने सोचा जीरो, कॉस जीरो जीरो, सी कॉस जीरो इज नॉट जीरो, कॉस जीरो इज हाउ मच वन, सो इट विल लुक लाइक व्हाट बी डी एल, सो आई जस्ट टेक आउट बी आउटसाइड, ठीक है। मैंने क्या किया आउटसाइड लेके आ गया इस चीज़ को, क्योंकि ये कॉन्स्टेंट होगा ना, अगर बी डी मान लो, इफ इट इज बी डी एल, सी जस्ट सो यू जस्ट सी नाउ सी इफ इट इज बी डी एल, सो बी कॉन्स्टेंट होगा बिकॉज डी एल इसे डी इसके पास है, जिसके पास डी रहेगा उसी से हम क्या करेंगे उसको इंटीग्रेशन करेंगे, सो बी बाहर आएगा कॉन्स्टेंट बोल के। सेम है देखो कॉस 90, सो कॉस 90 विल हाउ मच, कॉस 90 विल बी हाउ मच जीरो है ना, तो जीरो इंटू एनीथिंग क्या हो जाएगा, जीरो इंटू एनीथिंग इट विल कम जीरो, जस्ट हमने कहा था ना जीरो से किसके मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, वो भी भगवान तो भी आएगा तो वो भी जीरो हो जाएगा, अगेन जीरो इंटू एनीथिंग जीरो, अगेन सी कॉस 90 हाउ मच, व्हाट इज वैल्यू कॉस 90 जीरो, अगेन जीरो। तो देखो तीन टर्म जो लास्ट का थ्री टर्म्स था वो जीरो हो गया, बच गया अकेला एक है ना,
सिर्फ ये बच गया आपका, देखो। सो व्हाट विल गेट, बी डॉट डी एल इज इक्वल टू, अब देखो इस डी एल को इफ यू इंटीग्रेट दिस व्हाट विल गेट, यू विल गेट एल ओनली, क्योंकि हमने टोटल लेंथ कितना माना है इसका, आपका इस सब का लेंथ क्या माना, एल माना ना, एल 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 एल, ठीक है। सो इट विल व्हाट, इट विल लुक लाइक एस बी एल, ठीक है। आई गेस इट इज क्लियर टू यू, लेट्स मार्क दिस क्वेश्चन वन, फाइन। नाउ वी नो दैट ऑर्गेनाइट बाय एम्पेयर्स लॉ, ऑर्गेनाइट एम्पेयर सर्किट लॉ, दैट विल मच मोर एप्रोप्रिएट, राइट। यू कैन राइट एज एम्पेयर सर्किट लॉ, राइट। सो व्हाट वाज द एम्पेयर सर्किट लॉ, कृपया याद से याद कीजिए, इंटीग्रेशन ऑफ बी डॉट डी एल इज इक्वल टू न्यू नॉट आई, राइट। इक्वल टू क्या था, न्यू नॉट आई था, लेकिन यहाँ क्या होगा, थोड़ा सा चेंज होगा। चेंज क्यों होगा, यहाँ जो करंट है ना, करंट विल बी डायरेक्टली मल्टीप्लाई बाय द व्हाट, नंबर ऑफ टर्न्स। जितना टर्न्स होगा करंट क्या होगा, उतना था और इंक्रीज होगा, है ना। सो इन प्लेस ऑफ आई व्हाट आई लेट हियर, एन आई, ठीक है, बिकॉज दिस इज द टोटल अमाउंट ऑफ करंट फ्लोइंग इन द सोलेनॉइड, ठीक है। इनिशियल देखो आपका एन अमाउंट ऑफ, एक में सिर्फ मान लो एक, जब यह स्टार्टिंग क्या था करके ना, वेन इट वॉज गोइंग लाइक दिस, सो इट वॉज आई, लेकिन जब यहाँ नंबर ऑफ टर्न्स आएगा ना, तो क्या होगा, उसको हम लोग एन से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। क्लियर नॉट, सो लेट्स मार्क दिस इक्वेशन टू, ओके। सो फ्रॉम इफ यू कंपेयर वन एंड टू, सी लेफ्ट हैंड साइड आर सेम, सो फ्रॉम वन एंड टू लेट्स सी व्हाट वी गेट, बी एल इक्वल टू दिस, सो बी एल इज इक्वल टू न्यू नॉट एन आई, राइट। वी आर इंटरेस्टेड टू फाइंड द वैल्यू ऑफ बी, हमें तो वैल्यू ऑफ बी चाहिए सिर्फ, है ना। तो एल यहाँ क्या कर रहा है, निकालो इसको यहाँ से जल्दी से। सो बी विल बी न्यू नॉट एन आई बाई एल, ठीक है, न्यू नॉट एन आई बाई एल। अब यहाँ पे फिर से देखो, फिर से ध्यान ध्यान देना, ठीक है, ध्यान से ध्यान दो। नाउ सी दिस केयरफुली, न्यू नॉट एन आई, इफ आई अरेंज दिस एज b is equal to nu naught I n by l. So can I write like this or not? See, अगर मैं इस चीज़ को nu naught n I by l को, if I want to write like this, may I write or not? Just let me know once. क्या कुछ अलग होगा इससे, नहीं होगा ना, देखो ठीक से, कुछ अलग होगा क्या, नहीं होगा ना, बिकॉज सेम आंसर ही आएगा। आप सोच रहे हो कि मैंने सर ऐसा क्यों किया, क्योंकि सर देखो आप लोगों ने क्या किया था, आप लोगों ने n by l, याद करो टर्न डेंसिटी इक्वल टू क्या था, n by l, है ना। सो इतना बड़ा जो नंबर है इसको हटा के हम लोग क्या लिख सकते हैं, छोटा सा क्या लिखते हैं, n लिख सकते हैं, ठीक है। सो इन शॉर्ट यू कैन राइट न्यू एन आई, इफ यू अरेंज दिस इट विल न्यू एन आई इज इक्वल टू b। सो दिस इज द अमाउंट ऑफ व्हाट, दिस इज द क्वांटिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इनसाइड ए व्हाट, सोलेनॉइड। सोलेनॉइड के अंदर में इतना मैग्नेटिक फील्ड होता है, और बहुत लोग इसको बोलते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड एट द सेंटर ऑफ द सोलेनॉइड भी बोलते हैं ना, तो ऐसा एट द सेंटर बोले तो भी चलेगा, इनसाइड द सोलेनॉइड बोलेगा तो भी चलेगा। सो बस ध्यान रखना है कि निकालना कैसे, क्लियर नॉट, फाइन, याद रहेगा ना, ना भगवान भरोसा। सो कृपया इसे ध्यान रखें, एंड आई गेस यू एवरी वन इज कम्फर्टेबल इन हिंदी एंड इंग्लिश, फाइन, इज क्लियर नॉट, ओके। नाउ लेट्स मूव टू नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज टोरॉइड। सो सी टोरॉइड इज जस्ट एन एप्लीकेशन ऑफ सोलेनॉइड, राइट। टोरॉइड इज नथिंग बट जस्ट एन एप्लीकेशन ऑफ व्हाट, सोलेनॉइड। A name is a bit little weird, right? थोड़ा सा weird naming है कि नहीं है, right? So अगर मुझे toroid को अगर मुझे ये define करना होगा कि नहीं है, मैं क्या define करूँगा, बोलूँगा it is a endless solenoid. Fine. If someone asks you what is a toroid, so I will say it is a endless, ख़त्म नहीं होता नाम है ना, ये जो आपका है ये ख़त्म ना होने वाला चीज़ को कहते हैं हम toroid. बन जैसे मैं फॉर एग्जाम्पल देखो, हाँ आई नो आई गेस डायग्राम थोड़ा बुरा है, देखो
लाइक देखो ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा फ्लावर टाइप बनेगा ऐसा, ठीक है। ये कुछ इस तरह से बन रहा है, थोड़ा सा गंदा हो गया। लेट मी करेक्ट वंस मोर, लेट मी ट्राई वंस मोर। ठीक है, थोड़ा सा मतलब करंट यहाँ से घुसेगा और यहाँ से निकल जाएगा, ठीक है ना। देखो ये नंबर ऑफ टर्न्स है ना, ये नंबर ऑफ टर्न्स है, और जो बार बार घूम के कहाँ गया, इधर आ गया कि नहीं है, ये हमारा क्या हो गया, टॉरॉइड हो गया, ठीक है। ये एक टॉरॉइड का एग्जांपल है। अब यहाँ देखो इसके लिए पता है कि यहाँ पर क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। देखो कुछ मैग्नेटिक फील्ड इधर होगा, एट दिस पॉइंट होगा, समझ लगे। देखो गोल टाइप बनेगा ना, मैं था डायग्राम का अंडा टाइप बन गया, लेकिन ये अगर अच्छे से ड्रॉ करोगे इट विल फॉर्म ए सर्कल, राइट। एंड कुछ क्या होगा देखो, यहाँ बनेगा जो जस्ट इसका एंड पॉइंट होगा, और हमें पता है इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे है ना, इस पॉइंट पे कितना होगा मैग्नेटिक फील्ड। सो ऑलवेज रिमेंबर इन साइड टोरॉइड है ना, टोरॉइड के अंदर जो होगा ये जो पार्ट होगा ना, ये पार्ट, राइट। सो दिस पार्ट, इन दिस पार्ट द मैग्नेटिक फील्ड विल बी जीरो, बिकॉज कि आपका मुझे पता है कि मुझे सारा मैग्नेटिक फील्ड है ना, हमारा सारा मैग्नेटिक फील्ड इनसाइड द सोलेनोइड क्या होता है, अंदर तो होता है ना लीनियरली, ठीक है। मतलब अगर देखो ध्यान से तो आपका जो होगा ना बेसिकली है ना, ये जो मैंने ड्रॉ किया ना, देखो जो फुल लाइन ड्रॉ किया ना, ये बेसिकली हमारा क्या होगा, ये बेसिकली हमारा क्या होगा मैग्नेटिक फील्ड, जहाँ बेसिकली मैक्सिमम होगा, ठीक है ना। सो मान लो अगर मैं मान लो सेंटर ये है ना, तो यहाँ से एक रेडियस क्या होगा, लेट्स से आर वन, और यहाँ से मान लीजिए एक रेडियस ये होगा, कितना होगा आर टू, ठीक है। मैं मार्क कर रहा हूँ आर टू, ठीक है। एंड इन दोनों का रिजल्टेंट कितना होगा, रिटर्न का कहाँ होगा ये आर, ठीक है। बात में ना, जहाँ पे आपका रेडियस होगा ना वो क्या होगा आर। देखो थोड़ा सा कचरा टाइप डायग्राम बन गया, लेकिन ध्यान दे रखो, पहले स्मॉल सर्कल आर वन, बिग सर्कल मतलब एंड वाला पॉइंट क्या होगा आर टू, और इन दोनों का रिजल्टेंट होगा ना, मतलब इन दोनों से जो निकलेगा वो कहाँ जाएगा, अल्टीमेटली इस पॉइंट जाएगा, राइट। दिस विल कम हेयर, दैट इज ऑलवेज वॉट स्मॉल आर, ठीक है। सो दिस इज अ सिंपल फॉर्मेशन ऑफ अ टोरॉइड। अगेन वी आर इंटरेस्टेड टू फाइंड द मैग्नेटिक फील्ड राइट इन अ टोरॉइड, हमें टोरॉइड में मैग्नेटिक फील्ड निकालने का बहुत शौक है, तो हम निकालेंगे अभी, ठीक है। आवास में नहीं है। सो देखो आपको बेसिकली अगर आप ध्यान दोगे, अगर हम निकालें इसका है ना, सो मैग्नेटिक फील्ड इन साइड, मैं लिखूँ यहाँ पे, अगर नेट मैग्नेटिक फील्ड इन साइड द टोरॉइड, सो क्या होगा देखो, नेट मैग्नेटिक फील्ड इन साइड टोरॉइड क्या होगा बेसिकली, फिर से वो देखो, ये क्या है देखो, एक क्लोज लूप है ना, ये क्या है क्लोज लूप है, तो क्या होगा अगेन बी डॉट डी एल इज इक्वल टू क्या होगा, इस बार क्या होगा बताइए, बी डी एल है ना। अब यहाँ देखो क्वेश्चन तो आएगा उसी चीज़ में फिर से, कि एंगल कितना बनाया है ना। सो देखिए ये तो कॉस बेसिकली, अब क्या होगा यहाँ पे बी डी एल क्या होगा, कॉस थीटा बेसिकली होगा है ना। अब देखो ये थीटा जो है, दिस थीटा, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ दिस थीटा, वी आर कंसर्न अबाउट दैट है ना। हमें पता है कि ये जो है डी एल के साथ है ना, जो हमारा लेंथ है, देखो ये लेंथ, अपन लेंथ तो वायर है ना, और इसका जो आपको बेसिकली है ना, देखो फिर से याद दिला रहा हूँ मैं, ये देखो लेंथ है ना, ये दिख रहा आपको ना, ये तो लेंथ है, और आपका मैग्नेटिक फील्ड किधर है, इधर है स्ट्रेट, ठीक है ना। बस मैं आपको आ रहा नहीं यार, मान लो ये, मान लो कि एक गोल है, है ना, ये मान लो एक गोल है, ठीक है, तो आपका मैग्नेटिक फील्ड किधर होगा, इधर होगा ना, इधर से अंदर जाएगा बेसिकली है ना, दैट इज व्हाट मैग्नेटिक फील्ड, फाइन। सो दैट इज, व्हाट इज एंगल बिटवीन दैट टू, डी एल और बी के बीच में एंगल कितना है, जीरो डिग्री। हमने इससे पहले बात किया था इन टर्म्स ऑफ व्हाट, सोलेनोइड जीरो डिग्री, थ्री व्हाट बी डी एल जस्ट, ठीक है। अगेन बी बाहर आएगा, सो डी एल देयर, नाउ क्या आएगा, ये बी एल आएगा। अब देखो ये जो एल है ना, सीधी से एल, ये जो हमारा एल है, ये जो एल है नथिंग बट व्हाट, एक सर्कल को ही तो एल बोला ना, ये टोटल लेंथ हमने एल कहा है, सो व्हाट इज द लेंथ ऑफ दिस सर्कल, सो ये क्या होता है इसका हमारा 2 पाई आर, अगर मैं रेडियस आर लूँ है ना, सो टोटल लेंथ ऑफ दिस सर्कल, जिसे कहते हैं हम सर्कमफेरेंस, पेरीमीटर जो भी बोल रहे हैं ना, इज इक्वल टू हाउ मच, 2 पाई इंटू आर, सो विल गेट वॉज 2 पाई आर, लेट्स मार्क दिस इक्वेशन 1, बी इंटू 2 पाई आर, राइट, ठीक है ना। सो वी हैव गॉट
the net magnetic means of the magnetic field, right? For this radius r we have got as this, right? But again we'll apply what? We'll apply ampere circuital law. ठीक है, एम्पेयर सर्किटल लॉ विल अप्लाई. इज इट क्लियर और नॉट? ठीक है ना. सो वी नो दैट अप्लाइंग एम्पेयर सर्किटल लॉ, सो वी हैव ऑलरेडी टेकन आउट दैट पार्ट. इफ यू रिमेंबर, डेल बी डॉट डी एल इज इक्वल टू न्यू नॉट न्यू नॉट एन आई. आई गेस यू नो वाट इज एन, वाट इज आई. एन फॉर विस एन मीन्स नंबर ऑफ टर्न्स. सो लेट्स मार्क दिस इक्वेशन टू. फाइन, अगेन कंपेयर वन एंड टू. इफ यू कंपेयर वन एंड टू वाट विल गेट सी फ्रॉम वन एंड टू, फ्रॉम वन एंड टू. फाइन, नाउ सी इन वन एंड टू वाट विल गेट. इन वन एंड टू यू विल गेट एज वाट? This and this. So ultimately you get B dot 2 pi r is equal to nu naught n I, right? So B is equal to nu naught n I by 2 pi r. Again the same thing, see n, if I just consider this nu naught I into n by 2 pi r, if I consider this, right? See, this is nothing but what? Last time we have taken the number means that turn density was where? What turn density was? N is equal to n by l means total length. But this time this value l will transform in what? 2 pi r, doesn't matter for us, right? So in place of this I can write again as nu naught n I means nu naught I n, right? This will be n, this will be nothing but what? N, right? Turn density. So again you can write nu naught n I. So see, द मैग्नेटिक फील्ड इज नॉट चेंज, राइट? है ना. देखो जितना मैग्नेटिक फील्ड आपका था एक सोलेनोइड में उतना ही मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है एक टोरॉइड में भी. लेकिन फर्क क्या है आपको इसके? देखो इसका शेप है ना, दिखने में थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है. अवर जो जमाना था इसका था ना सोलेनोइड था, उसका डायग्राम थोड़ा सा ईजी था ना. अब इसको इसको देख लेगा एंड कोई सोलेनोइड देखेगा तो कोई भी आंख में बोलेगा ना भैया सोलेनोइड ईजी था, सोलेनोइड टफ था. कब तक? जब तक आपने इसको नहीं देखा था. जब इसको देख लोगे ना क्या बोलोगे? नहीं नहीं नहीं, सोलेनोइड ज़्यादा अच्छा है, ये तो टफ लग रहा है. सो इन सेम प्रोसेस वी हैव टू मूव ऑन. फाइन, इज इट क्लियर नॉट? सो दिस टू टॉपिक्स आर ओवर, राइट? नाउ लेट्स मूव टू नेक्स्ट टॉपिक. ठीक है, मैं थोड़ा सा ये टॉपिक करवा देता हूँ, ज्यादा बड़ा नहीं, छोटा सा टॉपिक है. ठीक है, सो दैट वी कैन कंटिन्यू इन नेक्स्ट क्लास द मेन टॉपिक्स. एक या दो क्लास और आएगा देन आई गेस इट मस्ट बी क्लियर. लगा जल्दी खत्म हो जाएगा, लेकिन क्या करें, है ना. अभी टॉपिक तो टॉपिक होता है, टाइम ले रहा है, दिन रात पड़ेगा टाइम से है कि नहीं है. सो नेक्स्ट टॉपिक विल बी, देख लेते क्या टॉपिक था हमारा. या ये था आपका फोर्स. किताब में क्या दिया भैया? फोर्स एक्टिंग बिटवीन टू कंडक्टर हेल्ड पैरेलल टू अदर, राइट? फोर्स एक्टिंग बिटवीन टू कंडक्टर्स held parallel to each other. ठीक है, अब देखो हमने जो फोर्स निकाला, ऑलरेडी हमने एक फोर्स निकाला, आपको याद होगा ना कि नेट मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू ए स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर, याद है ना? एक करंट कैरिंग कंडक्टर था स्ट्रेट, इससे कितना मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है हमने निकाला था ना, याद है ना? याद है कि भूल गए आप लोग हैं? याद है ना इसमें कितना फोर्स अप्लाई होता है, हमने ऑलरेडी निकाला था इसका डायग्राम. अब मान लो इसमें इस पर कहानी थोड़ा अलग है. देखो यहाँ पे बोला है दो पैरेलल, है ना, दो पैरेलल आपका कनेक्टर से, ठीक है ना, यही पैरेलल और ये पैरेलल से. इसको वन वन मार्क करता हूँ, इसको मार्क करता हूँ टू. सो कनेक्टर वन एंड कनेक्टर टू, ठीक है. लेट्स से करंट का जो डायरेक्शन है ना, करंट का डायरेक्शन आपका सेम है, सेम डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है. लेट्स से आई वन एंड आई टू, अलग अलग करंट यहाँ फ्लो हो रहा है बट इन द सेम डायरेक्शन, है ना. आप सोचोगे सर सेम क्यों लिया आप, अलग अलग लेके दिखाओ ना, मजा आएगा.
तो वो भी मैं दिखाऊंगा आपको, ठीक है ना। मैं आपको अलग दिखाऊंगा, पहले सेम दिखाता हूँ। अगर सेम दिखा दिया अलग तो आसान, आपके लिए बोलोगे सर पानी है ये तो, ठीक है। अब देखो सोचो कि अगर ये इस यहाँ पे अगर करंट फ्लो हो रहा है ना, यहाँ क्या मैग्नेटिक फील्ड कैसा होगा? कोसेंट्रिक सर्कल, अब याद होगा तो। सो ये कहाँ तक जाएगा देखो, तो है ना। सो इसके लिए देखो यहाँ पे थोड़ा बड़ा होगा ना, तो कनेक्टर और बड़ा करना पड़ेगा। कर दो बड़ा, कोई दिक्कत नहीं है ना। देखो जब तक इसे टच नहीं, मैं तो करता रहूँगा, ठीक है ना। अब देखो अगर करंट डायरेक्शन इधर है ना, करेक्ट। सो मैग्नेटिक फील्ड किधर होगा? वायर विल बी द मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड, है कि नहीं है? सो यहाँ डालता हूँ क्रॉस, यहाँ में क्या डाला? क्रॉस डाला, मतलब जो फोर्स होगा ना, फोर्स किधर होगा? फोर्स विल बी इन दिस साइड, मीन्स सॉरी अगर अंदर तरफ होगा ना तो फोर्स इधर गया। ये जो कंडक्टर है इस कंडक्टर को अपन तरफ खींचेगा, ऑब्वियसली, है कि नहीं है? बिकॉज फील्ड यहाँ से जा रहा है और इनवर्ड है, अंदर तरफ जा रहा है ना। और अंदर तरफ कैसे आएगा आगे से आपको पता है, बाय यूजिंग राइट हैंड थंब रूल इफ यू अप्लाई विल गेट इजीली, ठीक है। सो एफ टू विल बी इन दिस डायरेक्शन, ठीक है। सिमिलरली हम आपको है ना, प्लीज़ ये डायग्राम ड्रॉ कर लो, ठीक है। आप ये डायग्राम ड्रॉ कर लो, इसके बाद एक और नया डायग्राम ड्रॉ करना, बिकॉज मेरे पास स्पेस कम है, तो मैं दूसरा वाला भी इसमें कर देने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है ना। ये डायग्राम ड्रॉ करने के बाद ध्यान रखना कि आपको एक और नया डायग्राम ड्रॉ करना, इसमें सेम डायग्राम ड्रॉ मत करना। अब देखो हमने F2 मान चल गया, F2 इधर आएगा है ना। अब मान लीजिए कि ये भी तो एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा ना, ये थोड़ा चुप बैठेगा, भैया तुम कर लो मैं बैठता हूँ, ऐसा तो नहीं होगा ना। तो ये बिल्कुल क्या था, बी वन था, है ना। ये बी वन था, मतलब मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू व्हाट? फर्स्ट कंडक्टर, करेक्ट। अब मान लो जब ये करेगा फॉर्म है ना, ये भी कुछ ऐसे फॉर्म करेगा, कहाँ तक आएगा बिस्किली? ये बिस्किली कहाँ तक आएगा? यहाँ तक आएगा ना, जब तक इसे टच नहीं करता। सो एट दिस पॉइंट क्या होगा, बिस्किली ये भी अंदर तरफ आएगा, बिस्किली है कि नहीं, इनवर्ट ही आएगा, बिकॉज सेम डायरेक्शन देकर हमने आई टू, ठीक है। सो चलो आई टू यहाँ पर रफ कर दे रहा हूँ, बहुत कचरा दिखेगा नहीं था ना। सो दिस इज व्हाट योर बी टू, ये जो मैग्नेटिक फील्ड टू बी टू है ना, ये होगा बस हमारा, ठीक है ना, आया पास में यहाँ। और ये जो फोर्स होगा ना, ये फोर्स किधर होगा अभी? ये जो वायर है इधर मूव करेगा, बिकॉज ये वायर इसको अपनी तरफ खींचेगा। सो एफ वन विल बी इन दिस डायरेक्शन, ठीक है, एफ वन विल बी इन दिस डायरेक्शन। सो अल्टीमेट हमारा रिजल्ट क्या होगा देखो, कुछ इस तरह से होगा। मैं थोड़ा क्लीन दिखाऊँ डायग्राम का, कोई है कि नहीं है? तो क्लीन डायग्राम विल लुक लाइक समथिंग लाइक दिस, देखो सुंदर सा। आप लोग चाहो तो एक डायग्राम भी शो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। आप एट द एंड ये डायग्राम से ड्रॉ करोगे ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। सो एफ वन इधर होगा एंड एफ टू इधर होगा, ठीक है ना, इन दिस डायरेक्शन। अब इन लोगों का लेट से लेट द डिस्टेंस बिटवीन देम इज स्मॉल आर, लेट द डिस्टेंस बिटवीन दिस आर हाउ मच? स्मॉल आर। यहाँ तक क्लियर है कि नहीं आप लोग को? अब बताइए फोर्स ऑन कंडक्टर टू कितना होगा? मैं पहले लिखाता हूँ यहाँ, मैंने पहले ये इसका भी लिखा था ना, है ना। सो लेट्स से फोर्स ऑन कंडक्टर टू, फाइन, फोर्स ऑन कंडक्टर टू। सो एफ टू आपको याद है, हमने फोर्स लिखा था ना, फोर्स ड्यू टू ए स्टेट करंट कैरिंग कंडक्टर, है ना। सो याद है क्या था वो, बेसिकली याद है? नहीं याद है ना, भूल गए, वाह। F इज इक्वल टू बी एल साइन ऑफ थीटा, याद आया कुछ कुछ अभी, है ना, BIL साइन थीटा था ना हमारा, क्या था? F इक्वल टू क्या था? BIL साइन ऑफ थीटा। थोड़ा प्लीज़ कृपया ध्यान से ध्यान दो इस बात पे, भूल गए, फिर से जाकर देखो हमने किया था ना, फोर्स एक्टिंग ऑन ए व्हाट? स्ट्रेट कंडक्टर, है कि नहीं है? एक स्ट्रेट कंडक्टर पे कितना फोर्स एक्ट होता है, ठीक है ना, मैग्नेटिक फील्ड, है ना, मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू अ स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर, है ना, स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर की वजह से, है ना, कितना मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है, वहाँ हमने फोर्स निकाला था, दैट इज व्हाट BIL साइन ऑफ थीटा। सो एफ टू विल बी व्हाट हियर, फॉर एफ टू बी विल बी मच बी वन, करंट विल बी आई टू एज वेल, एंड एल एल ही रहेगा साइन ऑफ थीटा। हमने मान लिया कि इन दोनों का लेंथ ऑफ दिस टू इज सेम, देखो यहाँ पे दोनों का लेंथ में क्या लिया है, लेंथ ऑफ द
कंडक्टर राइट, लेंथ ऑफ द टू कंडक्टर इज सेम, सो इट विल व्हाट बी वन आई टू एल ऑफ साइन थीटा। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है कि नहीं है? अब मान लो अगर मैं बोलता हूँ लेट से लेट एल, अगर दोनों सेम ही है तो लेट से एल इक्वल टू वन मीटर, थोड़ा आसान होगा ना, तो क्या होगा एफ टू इक्वल टू बी वन एल राइट, एंड थीटा, ये थीटा है ना कितना होगा सोचो, एंगल बिटवीन देम इज हाउ मच, व्हाट इज एंगल बिटवीन देम, देखो इन दोनों के बीच में एंगल कितना होगा, देखो व्हाट इज एंगल बिटवीन दिस टू, सी ये एल है आपको सी रहना, ये एल है और ये मैग्नेटिक फील्ड इधर जा रहा है ना, सी मैग्नेटिक फील्ड इज दिस इन दिस डायरेक्शन एंड लेंथ ऑफ दिस इज इन दिस डायरेक्शन राइट, सो दोनों का जो कितना कितना है 90 डिग्री राइट, सो दिस इज हाउ मच साइन 90 डिग्री एंड साइन 90 इज हाउ मच वन ओनली, सो इट विल व्हाट बी टू सॉरी बी वन आई टू, लेट्स से इक्वेशन वन बी वन आई टू विल गेट फोर्स एफ इक्वल टू एफ टू हाउ मच बी टू आई वन सॉरी बी वन आई टू। Similarly, if you take out, right? Similarly, take out for F1, it will same, na? Because third law of motion, right? What does the third law of motion says? Third law of motion, na? Ki every action has an equal and opposite reaction, hai na? So, jitna force iske upar hoga, utna force iske upar hoga, hum nikalenge. But sawal yahan pe B1 ka value kya hoga, hai na? हमने देखो आपको फिर से हमने इसका बी वन का वैल्यू निकाला था, याद होगा जब हमने एप्लीकेशन ऑफ एम्पेयर्स लॉ किया था, है ना, सो बी वन वाज हाउ मच, बी वन वाज हाउ मच, कितना होना चाहिए बी वन बताइए मुझे, ये जो स्टेट बी वन जो है जो कंडक्टर वन है कितना फोर्स देगा मीन्स कंडक्टर टू को, है ना, कितना मैग्नीट्यूड कितना होगा, सो इज व्हाट टू न्यू नॉट आई वन बाय फोर न्यू नॉट, है कि नहीं है, फोर न्यू नॉट होगा, कुछ भूल तो नहीं गया, फोर न्यू नॉट होगा क्या, नहीं न्यू नॉट नहीं होगा ना, फोर पाई था आई गेस, है ना, फोर पाई आर था, या सॉरी आई फॉरगॉट टू राइट, फोर पाई आर होगा। ठीक है, सो वैल्यू ऑफ बी वन हाउ मच दिस, सो लेट मास इट टू, सो यूनाइट हेयर यूजिंग टू इन वन, यूजिंग टू इन वन, सो एफ टू विल बी गॉट हाउ मच 2 न्यू नॉट आई वन बाई फोर पाई आर, बस समझ रहा आई वन क्यों लिखा, बिकॉज यहाँ क्या बी वन है ना, तो जितना बी वन है उसमें करंट में क्या कौन सा करंट कंसिडर करें हम लोग, आई वन कंसिडर ले रहे हैं ना, द करंट फ्लोइंग दिस बी वन इज हाउ मच आई वन ओनली फर्स्ट कंडक्टर, सो दिस इज हाउ मच दिस इज इन टू आई टू, सो यू गॉट 2 न्यू नॉट आई वन आई टू बाई फोर पाई आर। ठीक है, आया बात समझ नहीं आया, और इसका डायरेक्शन होगा ना, व्हाट विल बी द डायरेक्शन ऑफ दिस फोर्स टूवर्ड्स टूवर्ड्स व्हाट टूवर्ड्स कंडक्टर वन। ठीक है, द डायरेक्शन ऑफ दिस फोर्स विल बी व्हाट टूवर्ड्स द फर्स्ट दैट इज वन, इज इट क्लियर नॉट। सिमिलरली इफ आई नीड टू कैलकुलेट एफ वन राइट, यू माइट थिंकिंग सर F1 तो F1 निकाल दिया, F1 कितना होगा अभी, देखो बस कुछ नहीं खास होगा सर, F1 दो कितना होगा, लेट्स सॉल्व फॉर F1, F1 राइट, ये क्या हो जाएगा, अगर F1 निकालोगे दिस इज व्हाट B2 एंड दिस इज व्हाट I1, है कि नहीं है राइट, सो अगेन सेम थिंग दिस इज व्हाट B2 दिस विल बी I1, ये आपका F1 होगा, है ना। ठीक है तक, बट जो ये मैग्नेटिक फील्ड है देखो ये भी स्टेट है ये भी स्टेट है, जितना मैग्नेटिक फील्ड ये दे रहा होगा उतना तो ये भी देगा ना, सेम लेंथ का है राइट, सो वैल्यू ऑफ बी राइट वैल्यू ऑफ बी टू विल बी सेम एज द वैल्यू ऑफ बी वन, बिकॉज दोनों ही स्टेट कंडक्टर है तो दोनों क्या देगा सेम अमाउंट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, तो जब दोनों को इसको जब इसको यूज करोगे ना, लेट से ये हमारा लेट से थ्री लेट से ये हमारा फोर, सो यूजिंग फोर इन वन करोगे अगर इफ यू डू यूजिंग फोर इन टू सॉरी थ्री using 4 and 3 will do you again you will get what again you will get as F1 equal to this amount of right force only, so dekho is there kya hoga towards conductor 2 for this force will be what towards conductor 2 hai ki nahi hai, so ye basically hamara topic tha force right acting between two conductors held parallel to each other, lekin ab maine kaha tha aapko मान लिया कि मान लो ये दोनों का जो डायरेक्शन है ना क्या है अपोजिट है ना, करंट का जो फ्लो है वो क्या है अपोजिट है, मींस आई वन इधर जा रहा है एंड आई टू नीचे आ रहा है। ठीक है, जब
इसका करंट का जब डायरेक्शन का अपोजिट होगा कि नहीं है, व्हेन द डायरेक्शन ऑफ करंट विल अपोजिट, राइट, ऑलवेज रिमेंबर दैट, राइट, ऑलवेज रिमेंबर दैट इन दैट कंडीशन दे आर गोइंग टू रिपेल, ठीक है, क्या होगा दोनों का, दे आर गोइंग टू रिपेल, देखो जितना आपने जैसे फोर्स निकाला सब कुछ, फोर्स निकालने का एवरी प्रोसेस विल बी सेम ओनली, जैसे हमने निकाला है वैसे ही निकलेगा वो भी, ठीक है, बट क्या होगा, जैसे हमने कहा यहाँ लिखा, मैं आपको लिखा लिख दिया था ना, एफ वन इज इक्वल टू टू न्यू नॉट आई वन आई टू बाय फोर पाई आर, ये लिखा आया था ना, ये सेम वैल्यू ही आएगा, वैल्यू चेंज नहीं हो, बिकॉज ये जो इसका जो मैग्नेटिक फील्ड है वो सब ऐसे ही होगा, ऐसे ही आने वाला है कि नहीं है, लेकिन फर्क कितना होगा, जो डायरेक्शन है ना इसके लिए है ना, देखो यहाँ पे अगर मैं दिखाऊँ यहाँ ठीक से, देखो यहाँ पे अगर मैं लेता हूँ ये और ये, ठीक है, जब हम ये ड्रॉ करेंगे ना, इसका जब ये ड्रॉ होगा है ना, देखो यहाँ पे फ्लेमिंग्स लेफ्ट रूट पर आते ना, जब हमारा करंट नीचे आ रहा है हमारा है कि नहीं है, करंट जब नीचे आ रहा है तो फोर्स इसका किधर होगा, फोर्स इधर होगा, इधर होगा ना उल्टा डायरेक्शन, सो फोर्स किधर होगा, बेसिकली जब इसका फोर्स किधर होगा, ये होगा इधर और इधर किधर होगा, इसका फोर्स होगा इधर, है ना, सो एफ वन इधर होगा एंड एफ टू इधर हो जाएगा, ठीक है ना, देखो ये इधर जा रहा है और इधर जा रहा है, सो व्हाट दे आर डूइंग, दे आर रिपेलिंग ईच अदर बट विथ इक्वल फोर्स, इक्वल फोर्स दोनों क्या करेगा, रिपेल करेगा एक दूसरे, बस ठीक है ना, ध्यान रखना, बस यहाँ क्या होगा, डायरेक्शन क्या होगा, डायरेक्शन डायरेक्शन क्या होगा, देखो इसका फॉर एफ वन डायरेक्शन विल बी अवे फ्रॉम वन, वन से अलग भागेगा, है कि नहीं, ये फाइन याद रहेगा ना, तो दैट विल द ओनली चेंज, है कि नहीं, आपको एग्जाम दे है कि नहीं है, अगर इफ यू गेट एन एग्जाम इन द अपोजिट डायरेक्शन, राइट, व्हेन द करंट फ्लोइंग इन द कंडक्टर इज इन अपोजिट, है ना, अगर अपोजिट डायरेक्शन करंट फ्लो करेगा तो कुछ चार्ज चेंज मत करना, बस लास्ट में क्या होगा, अट्रैक्ट नहीं होगा, देखो यहाँ पे क्या होता, एक इधर जा रहा था इन आर फर्स्ट केस जब मैंने दिखाया ना सेम डायरेक्शन में, तो एक इधर जा रहा था एफ टू और ये इधर आता है एफ वन, है कि सॉरी उल्टा कर दिया ना, एफ टू एंड एफ वन, कुछ इस तरह पता है कि नहीं है, तो देखो ये दोनों एक दूसरे को खींच रहा है कि नहीं है, राइट, बट इन द डायरेक्शन द करंट इज रिवर्स, है ना, मतलब उल्टा कर देगा, एक मान लो ऊपर जाएगा, एक ऊपर जा रहा है और एक मान लो नीचे आ रहा है कि नहीं है, तो क्या होगा, दे आर गोइंग टू रिपेल इच अदर, मीन्स दिस विल बी लाइक दिस, फोर्स विल बी समथिंग लाइक दिस, ठीक है ना, एफ वन एंड एफ टू, फाइन, फोर्स क्या हो जाएगा, बस रिपेल करेगा, लेकिन द वैल्यू ऑफ फोर्स जब एफ का वैल्यू है ना आपको यही मिलेगा, ठीक है, क्लियर, बात समझ आ गई, आया कि नहीं है, अगर नहीं है ना तो एक काम करना आप लोग, टेक एज होमवर्क कि आप लोग घर में ये करके देखना, ठीक है, व्हेन द डायरेक्शन ऑफ करंट इज इन द अपोजिट डायरेक्शन, राइट, यू मस्ट सॉल्व बाय वंस, आई एम टेलिंग यू, यू विल गेट द वैल्यू ऑफ फोर्स सेम, राइट, बट द ओनली फैक्ट दैट विल चेंज इज द डायरेक्शन, इट विल बी अवे फ्रॉम वन एंड द फर्स्ट वन विल बी टुवर्ड्स द वन, क्लियर नॉट, सो होपफुली यू हैव अंडरस्टूड दिस पार्ट, राइट, सो इन आवर नेक्स्ट क्लास वी विल कंटिन्यू विद द नेक्स्ट टॉपिक, ओके, सी यू.